कोशिश तो बहुत की मैंने, पर कभी कोई कामयाबी हासिल ना कर पाया। शायद किस्मत ही खराब थी, इसीलिए मैं कुछ बन नहीं पाया। फिर भी मैं देखता हूँ ये किस्मत मुझे कब तक रुलाएगी। साथ मेरा नहीं देगी तो किसका देकर जाएगी। कामयाब नहीं हूँ बेशक अभी, पर कोशिश अभी भी जारी है। एक दिन चमकूंगा जरूर, क्योंकि अभी तक मैंने हिम्मत नहीं हारी है।